फ्रेंड्स, आई होप आप लोग अच्छे होंगे। आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो हम आज अपना ब्लॉग बनाने आज सूर्या मंदिर के पास। तो आप लोग को दिखाने वाले हैं सूर्या मंदिर कैसा होता है। अपने गांव के बगल में सूर्या मंदिर है, वहाँ पे आ गए हैं। तब तक देखिए वहाँ पे पूजा हो रहा है। तो अभी वहाँ पे हम दिखा रहे हैं आपको पूजा हो रहा है। जैसे में देखिए ये सब इधर पूजा हो रहा है। वो सूर्या मंदिर ऊपर हनुमान जी बैठे हुए हैं। ऊपर हनुमान जी बैठे हुए अंदर ये पोखरे के नीचे पूजा हो रहा है। तो पूजा का हम वीडियो दिखा रहे हैं आपको। तब तक फ्रेंड्स देखिए ये अंदर पूजा हो रहा है। यहाँ पे देखिए काफ़ी लोग आए हुए हैं, पूजा कर रहे हैं। और ये पूजा करके जब चले जाएंगे तो हम मंदिर के अंदर जाएंगे और वीडियो बनाएंगे। काफ़ी अच्छा मंदिर है, ये सूर्या मंदिर बोला जाता है। यहाँ का लोग सूर्या मंदिर, ऊपर हनुमान जी बैठे हुए हैं और बीच में सूर्य भगवान बैठे हुए हैं। तो आप लोग को दिखाने वाले हैं। इधर अगल बगल खेती होता है और यहाँ पे देखिए घाट भी है छठ पूजा का। साइड में रोड है, चारों तरफ से बीच में मंदिर है। और यहाँ पे देखिए बागवानी है और इधर भी रोड है। और आपको दिखा रहे हैं कि ये बीच पोखरे में ये मंदिर बना हुआ है और वहाँ से एंट्री